गाइस सबसे पहले आप ये वीडियो देखो। हे प्रभु हे हरि राम कृष्ण जगन्नाथ प्रेमानंदी। तो गाइस क्या आप भी चाहते हो कि अपने वीडियो में फनी साउंड इफेक्ट्स लगाना? आप भी चाहते हो? क्योंकि गाइस अभी के टाइम पे यूट्यूब पे ना ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड कर रहे हैं। तो गाइस आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने वीडियो में, शॉर्ट वीडियो में या लॉन्ग वीडियो में कैसे फनी साउंड इफेक्ट्स लगा सकते हो। एंड वीडियो के एंड में भी मैं बताने वाला हूँ कि फनी साउंड इफेक्ट्स को आपको कहाँ से डाउनलोड करना है, ठीक है? तो सारा प्रोसेस मैं आपको मोबाइल फ़ोन से दिखाने वाला हूँ, तो सारा प्रोसेस को ध्यान से देखना, हमारे वीडियो को एंड तक देखना। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को साथ ही में प्रेस कर देना, क्योंकि आपके लिए मैं वीडियो ऐसे ही लाता रहता हूँ, ठीक है? तो चलो गाइस आज का वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो हमें इंसर्ट एप्लीकेशन को ओपन करना है। इंसर्ट एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद हमें यहाँ पर वीडियोस पे सेलेक्ट करना है। यहाँ पर प्लस वाला आइकन पर क्लिक करके आपको जो वीडियो में साउंड इफेक्ट्स लगाना है उसको सिलेक्ट करना है। जैसे कि मैं आपको इनमें से कोई एक वीडियो ले लेता हूँ, ठीक है? तो मेरे को ये 20 मिनट का वीडियो देख रहा है, मुझे इसमें साउंड इफेक्ट्स लगाना है, तो हमें इस पर क्लिक करना है, यहाँ पर डन कर देना है। फिर हम लोग पहुँच जाएंगे एडिटिंग रूम में, ठीक है? यहाँ पर आपको सबसे पहले आपको साइज़ लेना है कि आप कौन से, आप यूट्यूब शॉर्ट वीडियो का साइज़ से अगर वीडियो बनाना चाहते हो या इंस्टाग्राम का, तो हमें ये जो 9.6 दिख रहा है ना, इस पर हमें क्लिक करना है। एक पूरा यूट्यूब मतलब यूट्यूब वीडियो का साइज़ है, ठीक है? नहीं आप इससे छोटा बड़ा कर सकते हो इधर से, इसको इधर ही रहना है, छेड़छाड़ नहीं करना, ठीक है? यहाँ पर मैं इसको इधर को वीडियो कट करता हूँ जहाँ से मैंने बोलना शुरू किया, ठीक है? सबसे पहले साउंड को ऑफ करता हूँ। यहाँ पर जाके जब से मैंने कहाँ से मैंने बोलना शुरू किया वहाँ से मैं साउंड को ऑफ करता हूँ, ठीक है? जैसे कि मैं इधर से तो जैसे कि मैंने इधर से बोलना शुरू किया, ठीक है? यहाँ से मैंने बोलना शुरू किया, तो हमें इसको कट करना है। कट करने के लिए यहाँ पर जो कटिंग का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। ये वाला जो पार्ट है इसको आपको डिलीट करते हैं, फिर आप चला के देखिए। तो बस अभी सही है, ठीक है? आपको कौन सा पार्ट कट करना है, तो सही है, हाँ यहाँ तक बस। इसको आपको अभी कट करना है। कट करने के लिए आपको वही करना है, इसको कट करके इसको डिलीट कर देना है। इसके बाद हमें जाना है, यहाँ पर जो दिख रहा है ना साउंड मतलब म्यूजिक का ऑप्शन, म्यूजिक पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पर ऐड म्यूजिक का ऑप्शन दिखना है, यहाँ आपको वही वाला म्यूजिक लिखना है जिसमें आप साउंड इफेक्ट्स, ठीक है? साउंड इफेक्ट्स आपको ले लेना है जो आपने डाउनलोड किया था। तो सबसे पहले मैं साउंड इफेक्ट्स को ले लेता हूँ, साउंड इफेक्ट्स ले लेता हूँ मैं सबसे पहले। तो साउंड इफेक्ट्स का मेरा ये रहा, तो ये रहा साउंड इफेक्ट्स। साउंड इफेक्ट्स लगाने के लिए आपको सबसे पहले यहाँ पर जाना है, हमें ये वाला आई ले लेना है, ठीक है? इसके लिए हमें इसको यहाँ पर जाके म्यूजिक को कट करना है। कट करने के लिए आपको यहाँ पर कट करना है, इसको कट करना है, ठीक है? यहाँ पर आपको जाना है, देखो अभी थोड़ा इसको और थोड़ा ये करना है, ठीक है? मतलब थोड़ा इसको और करना है, इसको और थोड़ा ये करना है, दिखने में अच्छा लगे, ठीक है? ठीक है, इसको करने के बाद देखिए सकते हो ऐसा लगा सकते हो, ठीक है? मैं वीडियो के एंड में बताऊंगा कि आप साउंड इफेक्ट्स को कहाँ से डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है? यहाँ पर जाने के बाद जैसे कि ये रहा म्यूजिक, हमें सबसे इसका एंड पे जाना है, ठीक है? एंड पे जाने के बाद हमने क्या बोला, उसको हमें साउंड इफेक्ट्स लगाना है। जैसे कि मैंने पहले आई बोला, ठीक है? जैसे कि यहाँ पर जाके मैंने यहाँ पर रुको, मैं क्या बोल रहा हूँ, बेगन बोलने के लिए हमें थोड़ा इधर जाना है, थोड़ा स्क्रॉल करना है, फिर हमें म्यूजिक ऑप्शन पे जाके हमें वही वाला म्यूजिक को ऐड कर लेना है, ठीक है? जो हमने किया था, जैसे कि ये रहा। फिर हमें जो बेगन है, बेगन को ये रहा, इसको देखते हैं अभी। देखो गाइस अभी देखते हैं, ठीक है? गाइस देख ही सकते हो कैसा लग रहा है। हमें इसको अच्छे से, इसको भी इधर से कट कर लेना है। अभी देखो गाइस, एक सेकंड, तो गाइस अभी उतना अच्छा नहीं लग रहा है। सबसे पहले हमें बंदूक का आवाज़ को देना है, देखिए देखते हो बाद में अच्छा लगेगा। जैसे कि यहाँ से मैंने शुरू किया था, ठीक है? हाँ यहाँ से मैंने शुरू किया था, यहाँ से मैंने गोली मारा था, ठीक है? तो हमें सबसे पहले फिर से म्यूजिक का ऑप्शन पे जाना है, हमें दूसरा म्यूजिक लेना है, ठीक है? जो मैंने लिया था वो वाला नहीं, हमें दूसरे वाला म्यूजिक लेना है। जैसे कि ये रहा, ये रहा, हमें ये ले लेना है। हमें साउंड इफेक्ट्स को चेंज करना है। ये रहा हमें बंदूक का आवाज़, ठीक है? तो अभी देखते हैं गाइस फिटिंग होता है नहीं, ये गाइस नहीं, हमें थोड़ा और भी चेंज करना है। ये थोड़ा सबसे पहले हो रहा है, ठीक है? यहाँ पर इसको हमें थोड़ा आके यहाँ पर इसको कट कर देना है, ठीक है? ये वाला पार्ट को हमें डिलीट कर देना है। इस सॉन्ग को थोड़ा आगे ढकेल के लेना, जैसे कि इतना तक रहने देंगे। फिर देखते हैं अभी गाइस फिर से भी अच्छा नहीं लग रहा है।
जैसे कि हमें ये वाला पार्ट को कट करना होगा, थोड़ा कट करते हैं ताकि प्रोफेशनल लगेगा। ठीक है, अभी देखते हैं गाइस। तो गाइस थोड़ा और इसको आगे धकेलना, और इतना उतना नहीं गाइस, इतना धकेलना। ठीक है गाइस, अभी देखते हैं गाइस, अभी पूरा प्रोफेशनल लग रहा है। ठीक है, तो हमें इसको सॉन्ग को कट कर देना है, फिर हमें ये कर देना है गाइस। ये जो बीच का जो जगह बच गया ना, बीच बीच में, जैसे कि ये देखो, ये जो बीच बीच में जो हम कुछ आवाज़ नहीं आ रहा है ना, इसमें हमें फनी फनी साउंड का जो आवाज़ होता है ना, हंसने का, वो हमें लगाना है। ठीक है, तो उसके लिए हमें यहाँ पर इसको जाना है एंड पे, जो मैं जहाँ पर हमें आवाज़ लगाना है उसके लिए हमें ऐड सॉन्ग पे क्लिक करना है एंड फनी फनी पार्ट लगा देना है। जैसे कि मैं वही फनी फनी पार्ट लगाना है। ठीक है, यहाँ पर चले जाता हूँ, यहाँ पर फनी फनी पार्ट लगा देता हूँ। जैसे कि मैं ये वाला गोलमाल है भाई, गोलमाल है, ये लगा दूंगा। ठीक है, सबसे पहले अभी देखो गाइस, पहले का देखो और अभी का देखो। तो सबसे पहले हम इधर जाना है, इधर जाके हमें इसको सॉन्ग को कट कर देना है। ठीक है, तो जैसे हमें इसको कट कर देना है, अभी का देखो गाइस। इधर भी देखो, इधर भी कुछ आवाज़ नहीं आ रहा था। देखो मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ, इधर भी कुछ आवाज़ नहीं आ रहा है। देखो ये देखो, इधर बीच में कुछ आवाज़ नहीं आ रहा है, तो हमें बीच में भी कुछ लगा देंगे ताकि अच्छा लगे वीडियो को देखने में। ठीक है, हमें वही साउंड इफेक्ट्स पे जाना है, यहाँ पर कुछ लगा देंगे, जैसे कि कुछ भी लगा देता है। ठीक है, कुछ भी लगा देता हूँ, रूम रूम भाई हो। तो सबसे पहले हमें इस वीडियो को यहाँ पर जाना है, यहाँ पर जाके एक सेकंड। ठीक है, हमें इस वीडियो को यहाँ से हमें इसको कट करना है। ठीक है, कट करने के लिए हम क्या करना होगा, इसको कनेक्ट करना है, इसको कट कर देना है। कट करने के बाद साउंड को इधर तक ढकेल के लाना है। ठीक है, इससे हमें इधर से कट करना है, जैसे कि यहाँ पर गाना बजना कहाँ शुरू हुआ है, रूम रूम भाई हो। ठीक है, तो यहाँ से हमें इसको कट करना है एंड इसको भी डिलीट कर देना है। हमें इसको और आगे, इसको थोड़ा और आगे धकेल के लाना है, जैसे कि इधर तक, यहाँ तक हमें धकेल के लाना है। थोड़ा थोड़ा जैसे यहाँ तक हमें थोड़ा धकेल के लाना, थोड़ा ज़्यादा ही होगा। जैसे कि हाँ, इतना तक धकेल के लाना है गाइस। पहले का देखो और अभी का देखो। तो गाइस देख ही सकते हो, मैंने करके दिखा दिया। सॉरी, जल्दी से टच हो गया था। तो हमें इस पर फिर क्लिक करना है, इसको, इस पार्ट को हमें डिलीट कर देना है। अभी गाइस, अभी प्ले करके दिखा तो अभी का देखो। तो गाइस मैंने सिर्फ दिखाया साउंड इफेक्ट्स कैसे लगाते हो। अब मैं बताने वाला हूँ कि आप अपने वीडियो का क्वालिटी सबसे पहले कैसे कर सकते हो। कलरिंग। ठीक है, कलर ग्रेडिंग करोगे तो ही वीडियो प्रोफेशनल लगेगा। कलर ग्रेडिंग करने के लिए यहाँ पर एक कलर का ऑप्शन दिया हुआ है, आपको इसमें क्लिक करना है। इसमें क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो बीच में कलर ग्रेडिंग का ऑप्शन दिख रहा है ना, इसमें आप क्लिक कर देना है। सबसे पहले आपको इसमें जाना है, यहाँ पर जो लाइटिंग का ऑप्शन दिख रहा है, आपको थोड़ा, अगर आपका वीडियो अगर आपका वीडियो अंधेरे में शूट हो रहा है, मतलब आपका वीडियो में लाइट नहीं आ रहा है, तो आप इसको थोड़ा बढ़ा सकते हो। ठीक है, जैसे मैं इतना कर लेता हूँ, मैं 26 कर लेता हूँ। ठीक है, एंड उसके बाद अगर आप इधर को, अगर आप चाहते हो तो इसमें आप कुछ कर सकते हो, बट इसमें आपको छेड़छाड़ नहीं करना है। ठीक है, आपको जाना है इसमें जाने के बाद इसको थोड़ा बढ़ा लेना है, जैसे कि देख सकते हो गाइस। अभी पहले का देखो एंड अभी का देखो, अभी थोड़ा कलर लग रहा है। ठीक है, लेकिन अभी हुआ नहीं है। यहाँ पर जाना है, यहाँ पर आपको कोई छेड़छाड़ी नहीं करना है, यहाँ पर भी आपको कोई छेड़छाड़ी नहीं करना है, बट यहाँ पर आप कर सकते हो। ठीक है, जैसे कि ये देखो, इसको चाहो तो कुछ भी कर सकते हो। ठीक है, जैसे कि मैं यहाँ पर इसको टूल है, आपको यहाँ पर मैं 2 रखता हूँ। ठीक है, जैसे कि मैं यहाँ पर इसको 2 रखने देता हूँ। ये देखो, यहाँ पर आप देखो, ये देखो गाइस, देखो गाइस, अगर आप देखो मेरे कपड़े को देखो, कपड़े का आप लाइट भी चेंज कर सकते हो। ठीक है, तो फिलहाल मैं इसको 9 पे रखता हूँ। ठीक है गाइस, इसमें भी आपको कोई छेड़छाड़ी नहीं करना है। ठीक है, एंड गाइस ये रहा, यहाँ पर आप देखो मेरा चेहरा का कलर भी चेंज हो रहा है। ये देखो गाइस, जैसे कि मैं इसको, मेरे चेहरा का कलर अभी रेड कलर लग रहा है। ठीक है, तो मैं इसको ऐसे कर सकता हूँ, यहाँ पर इसको ऐसे कर सकता हूँ। ठीक है, तो ज़्यादा बड़ा होगा तो आपको देखो, आपका चेहरा ग्रीन हो जाएगा। ठीक है, आपको इसको 10 के या तो 11 के बीच में रखना है, ताकि आपका चेहरा पूरा परफेक्ट दिखे। ठीक है, तो यहाँ पर आपको जो राउंड शेप का ऑप्शन दिख रहा है, आपको इसमें क्लिक करना है। इसको आप क्लिक करोगे तो और प्रोफेशनल लगेगा। देखो मैं दिखाता हूँ, अगर आप इसको क्लिक करोगे ना, देखो आपका कॉर्नर पे देखो ब्लैक आ गया, मतलब ये वीडियो का ना दूसरे, जैसे कि आपको इसको 12 पे रहना देना है। आपको जिसको चाहिए आप उसी साइज़ में रख सकते हो। ठीक है, यहाँ पर जो आपको ऑप्शन दिख रहा है ना, उसके साइड में, इस पर आपको क्लिक करना है। नहीं देखो, अगर आप इसको करोगे तो आपका वीडियो और भी साफ दिखेगा। ठीक है, मैं आपको करके दिखाता हूँ। ये देखो अभी का देखो और पहले का देखो गाइस, देखो गाइस, पहले का वीडियो देखो और अभी का देखो। मैं उसको कम करता हूँ, देखो फिर से क्वालिटी खत्म हो गया। आपको इसको ज़्यादा नहीं बढ़ाना है, आपको इसको 50, जैसे कि मैं रखा हूँ 53 या तो 54 पे, मैं 50 पे रखता हूँ। ठीक है, 55 पे रखता हूँ, तो इतना में रखना है। आपको और इधर कुछ छेड़छाड़ नहीं करना है, आपको यहाँ पर डन कर देना है एंड आपका प्रोफेशनल वीडियो बनके तैयार है। मैं आपको सुना के देता हूँ, देख ही सकते हो।
गाइस देख ही सकते हो। एंड गाइस यहाँ पर जो आपको इनशॉट का लोगो दिख रहा है, अगर आप उसको हटाना है तो आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आपको इसको यहाँ पर जो ऑप्शन दिख रहा है व्हाइट कलर का, आपको इसमें क्लिक कर देना। ठीक है, अगर थोड़ा ऐड आएगा, अगर ऐड नहीं आया तो अपने आप लोगो हट जाएगा। ठीक है, थोड़ा आपको इंतजार करना है। तो गाइस फाइनली देख ही सकते हो हमारा वाटरमार्क जो होता है ना इनशॉट का, वो हट चुका है। तो गाइस देख ही सकते हो हमारा जो इनशॉट का वाटरमार्क है वो भी हट चुका है। एंड गाइस अगर आपको इसको डाउनलोड करना है, डाउनलोड करने के लिए आप एक काम करो, अगर आपको HD क्वालिटी में डाउनलोड करना है, ये जो हमने इसको जो कलर ग्रेडिंग करके हमने जो इसको अच्छे से क्वालिटी में जो वीडियो को बनाया है ना, अगर आप इसको और भी अच्छे से डाउनलोड करना चाहते हो तो सिंपल यहाँ पर इसको क्लिक करो, ऊपर क्लिक करो, यहाँ पर जाओ 3 पे, जहाँ मतलब 30 जहाँ पर लिखा हुआ है उसमें जाने के बाद यहाँ पर आपको जाना है 360 पे। यहाँ पर इसको सेलेक्ट करके यहाँ पर आपको डन कर देना है एंड फिर आपको इसको डाउनलोड कर लेना है। ठीक है, डाउनलोड कर लेना है आपको, जैसे कि यहाँ पर ऐड आ रहा है अभी। अगर आप मैंने जैसे बोला, आप अगर इसको वैसे ही डाउनलोड करोगे तो आपका वीडियो बहुत ही फास्ट डाउनलोड हो जाएगा। जैसे देख ही सकते हो मेरे को कितना फास्ट डाउनलोड हो रहा है। ठीक है, तो फाइनली गाइस हमारा वीडियो बनके रेडी हो चुका है। मैं आपको और एक बार दिखा देता हूँ। ठीक है, तो फाइनली गाइस हमारा वीडियो बनके रेडी हो चुका है। तो ये रहा हमारा वीडियो, देख ही सकते हो। चालू करके दिखाता हूँ। ठीक है, मैं आपको शुरू से बताता हूँ कैसा लग रहा है प्रोफेशनल हम लोग का। पहले गाइस क्वालिटी नहीं था, हमने क्वालिटी भी निकाल लिया, सब कुछ A to Z कर लिया, हमारा वीडियो बनके पूरा रेडी हो चुका है, देख ही सकते हो। एक सेकंड गाइस, आपको चीजों से दिखाता हूँ। ठीक है, सबसे पहले यहाँ से तो वैसे आप देख ही सकते हो हमारा वीडियो कितना प्रोफेशनल बना है। आप बिल्कुल हमारी तरह वैसे ही बना सकते हो। ठीक है, तो गाइस जैसे कि मैंने आपको बता दिया कि आप कैसे अपने वीडियो में फनी साउंड इफेक्ट्स लगा सकते हो। मैंने A to Z प्रोसेस मैंने आपको ध्यान से दिखाया है। अगर मेरे से कोई गलती हुआ तो मुझे माफ़ कर देना। गाइस मैंने वीडियो के शुरू में बोला था कि आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप फनी जो साउंड इफेक्ट्स होता है कहाँ से डाउनलोड करना है, मैंने आपको बोला था। ठीक है, तो इस वीडियो में अभी मैं बताने वाला हूँ कि आप जो फनी साउंड इफेक्ट्स होता है वो आपको कहाँ से डाउनलोड करना है। ठीक है, तो चलो गाइस फिर से चलते मोबाइल के स्क्रीन पे, फटाक से दिखाते हैं कि कैसे फनी जो साउंड इफेक्ट्स होता है फिर आपको उसको डाउनलोड कहाँ से करना है। ठीक है, तो चलो। तो सबसे पहले हमें बिटमैट पे जाना है एंड बिटमैट, अगर आपके पास बिटमैट नहीं है तो गूगल में चले जाना, वहाँ से आप बिटमैट को डाउनलोड कर लेना है। ठीक है, अगर आपको डाउनलोड करना नहीं आता तो मेरे को कमेंट कर देना, मैं बता दूंगा आपको बिटमैट को कहाँ से डाउनलोड करना है। बिटमैट में जाने के बाद यहाँ पर आपको सर्च बार में जाना है। सर्च बार में जाने के बाद यहाँ पर आपको सर्च करना है फनी हिंदी साउंड इफेक्ट्स। ठीक है, आपको सर्च करना है, अगर आप चाहो तो आप सर्च कर सकते हो फनी साउंड इफेक्ट्स, आपको यहाँ पर सर्च करना है। अगर आपको हिंदी चाहिए तो हिंदी सर्च कर सकते हो, यहाँ पर आप कुछ भी सर्च कर सकते हो। ठीक है, आपको बस सर्च करना है फनी साउंड इफेक्ट्स। तो चलो भाई फटाक से मैं सर्च कर लेता हूँ यहाँ पर फनी साउंड इफेक्ट्स। ठीक है, तो जैसे ही गाइस मैंने यहाँ पर सर्च किया फनी साउंड इफेक्ट्स, तो यहाँ पर ऊपर आ रहा है, हमें इस पर क्लिक करना है। एंड गाइस देख ही सकते हो यहाँ पर बहुत सारे साउंड इफेक्ट्स आ जाएंगे। ठीक है, देख ही सकते हो यहाँ पर बहुत सारे साउंड इफेक्ट्स आ जाएंगे, आपको जो अच्छा लगे आप कर लेना। जो मैंने जो साउंड इफेक्ट्स यूज़ किया था ना, आपको यहाँ पर जो ये वीडियो दिख रहा है ना, एक ही वीडियो में बहुत सारा साउंड इफेक्ट्स मिल जाएंगे, जैसे कि देख ही सकते हो गाइस बहुत सारा साउंड इफेक्ट्स आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। तो इनमें से आप कोई भी डाउनलोड कर सकते हो, आपको कुछ नहीं करना है, आपको जस्ट यहाँ पर क्लिक करना है। एक सेकंड गलती से टच हो गया था। आपको यहाँ पर नीचे जो डाउनलोड का लोगो दिख रहा है ना, आपको उसमें क्लिक कर देना है एंड यहाँ पर आपको ऊपर में 38 ये पे डाउनलोड कर देना है। ठीक है, यहाँ पर डाउनलोड का जो रेड कलर का ऑप्शन दिख रहा है इसको आपको क्लिक कर देना है एंड ऑटोमेटिकली डाउनलोड होकर गैलरी में सेव हो जाएगा। ठीक है, कुछ नहीं करना है, आपको ऑटोमेटिकली डाउनलोड होकर आपका जो सॉन्ग का जो रूम होता है ना, मतलब सॉन्ग का जो घर होता है, सॉन्ग की जगह में ऑटोमेटिकली लग जाएगा। ठीक है, मैंने आपको बता दिया कैसे आपको वीडियो से आप फनी साउंड इफेक्ट्स डाउनलोड कर सकते हो। तो गाइस फाइनली मैंने आपको बता दिया कि कैसे आप अपने वीडियो में फनी साउंड इफेक्ट्स लगा सकते हो। मैंने A to Z प्रोसेस आपको ध्यान से सिखाया है। अगर मुझसे कोई भी गलती हुआ तो मुझे माफ़ कर देना। एंड गाइस मैंने जैसे वीडियो का शुरुआत में बोला था कि आप साउंड इफेक्ट्स कहाँ से डाउनलोड कर सकते हो, मैंने दिखा दिया कि कहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। ठीक है, एंड गाइस अगर आपके पास बिटमैट नहीं है तो गूगल में जाकर डाउनलोड कर लेना। ठीक है, तो गाइस आज का वीडियो यहाँ पर ही एंड कर रहा हूँ। वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया एंड मददगार हुआ तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ ही में बेल आइकन को प्रेस कर देना, क्योंकि और एक वीडियो बनाने में मेरे को बहुत ही ज़्यादा मोटिवेट करता है। साथ ही में आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँगा। ठीक है, तो बस मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो के अंदर। आज का वीडियो यहाँ पर एंड कर रहा हूँ, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो के अंदर। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, सी यू एंड मेरी तरफ से लव यू, अपना ख्याल रखना। ठीक है, तो चलो।